आज दिखाने वाले हैं कि लेड एसिड बैटरी के अंदर क्या होता है। लेड एसिड बैटरी आपको रिचार्जेबल टॉर्च में मिल जाएगा। ये टॉर्च खराब हो चुका था, इसलिए मैं इसे निकाल रहा हूँ। अब इसे ओपन करते हैं। इसे मैंने हेक्सा ब्लेड के द्वारा काट लिया है। ये है लेड का प्लेट। ये जो आपको रुई जैसा चीज दिख रहा है, ये है सेपरेटर। अब मैंने पूरा बैटरी को खोल लिया है। ये है लेड ऑक्साइड का प्लेट। इस बैटरी में 2 सेल है और किसी किसी में 4 या 6 भी होता है। लेड ऑक्साइड का प्लेट पॉजिटिव और लेड का प्लेट नेगेटिव है। सबसे पहले आता है लेड का प्लेट, फिर सेपरेटर और फिर लेड ऑक्साइड का प्लेट। ये 2 सेल बैटरी के दोनों कंपार्टमेंट में रहता है। फिर इसमें भर दिया जाता है डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड। कुछ भी जानने को मिला हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।